सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार और प्रणाम। स्वागत है आपका आज के एक और नए ब्लॉग में। और आज के ब्लॉग की शुरुआत कर रहा हूं मैं देजारू की देवी से। और यहाँ पे जो ये मंदिर है श्याम सुंदरी देवी का मंदिर है और गणेश जी का मंदिर है और एक और मंदिर भी है यहाँ पर। और अभी हम जा रहे हैं लश्या रुद्रप्रयाग वाले क्षेत्र में पलकुराली में। वहाँ पर जो है नरसिंह देवता की जात है और आज वहाँ पर जलघड़ी है। सो आपको वहाँ के भी कुछ और दृश्य दिखाएंगे। आप कंटिन्यू बने रहिए हमारे साथ ब्लॉग में और देखते रहिए पहाड़ की इन हसीन वादियों को। मैं बोलूं थोड़ा ही। अरे तो सारा बाढ़ बनो यार, कोई दिक्कत थोड़ी है ना। दुकान बाहर हम बताऊं मैं थोड़ा। ठीक है। बनवाल तो नहीं छे रे अपने बनवाल यू बाट का बनवाल के नहीं यू बाट। और अभी जो चे हम पहुंच गया रेखाल पर। कभी जमाना में बहुत मशहूर जगह थे या रेखाल। और आज डेट में तो भले या कोई नहीं रहा। जन जन समय व्यतीत होने गई तन तन जग जग हमारा पुराना स्थान था सी एन थोड़ा फीका पड़ी। ये कारण हम लोग खुद छा कि हम लोग प्लान ज़्यादा अच्छा करना। और ये रेखाल सुंदरता और एक बिहार च ताल और ये साइड भी टेंशन अभी पब्लिक जो च और ओणी च बिहार कौथिक देखना थे नरसिंह देवता को। और ये रेखाल पर अभी यख में भले कोई नहीं रंदू लेकिन यादें छन यख में भी बहुत सारी। जब हम लोग पहले छोटा छोटा था तो ये रास्ते बट आना जाना था हम भी। पुत्रासु यत्र पितरो भवन्ति मानो मध्यारे घदायुमन्तो आदिति। ओम नमो देव्ये महादेव्ये शिवाय सततं नमः। नमः प्रकृत्यै भद्राय नियतां प्रणतां स्मतां ध्यायामि पुष्पाञ्जलिं समर्पयामि। ततो श्रीमदग्रै नमः। ध्यानम्। यहाँ पे जो है नरसिंह देवता का भोग है छोला पूरी और सूजी और यख भंडारा खाण वाला सन क्या हुई और भी चाहिए लो चलो बैठी क्या। और अभी जो चे हम बैठे हैं यख में ठीक जख में नरसिंह देवता को मंदिर च ये साइड आराम से बैठे ठीक या नहीं। और सामने पर यो पलकुरा गाँव को कुछ हिस्सा च और जो हौर गाँव छन पलकुरा पैत्र च गाँव न हौर गाँव छन नहीं जो है हौर गाँव को हौर हिस्सा च सो पैतरे तरफ च और कुछ मकान यख पर छन। आप लोग सुने थोड़ा थोड़ा दिखाणो बोल। खैर हम सुने तो साफ से दिखाणो हम यहाँ सामने में बैठे छा। और अभी जो च जलघड़ी त्या जाए छन जल लियाना ते अभी से वापस आंदन और हम यख में इंतजार करना छा। तेका बाद आप सने एथर दिखियो ना वीडियो में।
विमलो पुरा तस्मात् सर्वभूताः साम्प्रिकं त्रिपदस्य पावलोस्तास्तत्रैवाय
खोज रहे हो ना भेड़िया ना वहाँ से बिचारा वहाँ मंगा रहे हरि ओम जय गणपति देवा रिद्धि देवा सिद्धि देवा अष्टनवनिधि देवा स्वामी अष्टनवनिधि देवा पूजा करत तुम्हारी वंदना करत तुम्हारी हमको वर देवा हरि ओम जय हाँ आई होना था नहीं दिया